نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، سورة البقرة آية نمبر 122 121 میں ہم نے پڑھا، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الذين هو لوگ آتيناهم الكتاب، جنہیں ہم نے کتاب عطا فرمائی. آتينا ہم نے دی، آتا اس کا معنی ہوتا دینا، نا کا معنی ہم نے، آتينا یہ جو نا ہے نا، یہ ضمیر ہے، اس کا تعلیم ہوتا ہے ہم. ہم نے دی انہیں، یہ بھی ضمیر ہے. الکتاب کتاب، یتلونہ وہ اس کو تلاوت کرتے ہیں، حق کا تلاوتی جس طرح تلاوت کرنے کا اس کا حق ہے. اولئک یؤمنون بھی، حقیقت میں یہ اس پر ایمان رکھتے ہیں، اور جو بھی اس کے ساتھ انکار کرے گا، اس کا کفر، اس کے جو ہے اس کا انکار کر دے گا، فاولئک هم الخاسرون، تو یہی لوگ خسارہ پانے والے ہیں. اللہ رب العزت نے اہل ایمان کے متعلق فرمایا ہے کہ ہم نے اہل ایمان کو کتاب سے نوازا ہے، یہ اس کو پڑھنے کا حق اچھی طرح جانتے ہیں، قرآن کو ویسے پڑھتے ہیں، کتاب کو ویسے پڑھتے ہیں جس طرح پڑھنے کا حق ہے، ایمان لاتے ہیں، صحیح ہے، اور پھر اس کو اچھے طریقے سے ادا کرتے ہیں، اس کے جو حقوق ہیں، پڑھنے کے آداب ہیں، ان کا پاس و لحاظ کرتے ہیں. اہل علم لکھتے ہیں، مَن لَم يُجَوِّدِ الْقُرْآنَ آثِمُ، جو انسان قرآن کو تجوید و قرآت کے ساتھ نہیں پڑھتا، مخارج کے ساتھ نہیں پڑھتا، تو وہ گنہ گار ہے. قُلْ قُلْ، اب قُلْ اگر دو نقطے والا کاف ہو تو اس کا معنی تم کہو، اور اگر کش والا کاف ہے، کراچی والا، تو کھاؤ. تو ادائیگی بھی بہت ضروری ہے، کوئی بھی زبان جب تک اس کو اس کے صحیح لہجے میں اور اس کے صحیح مخارج میں ان کو ادا نہ کیا جائے تو اس کی خوبصورتی جو ہے وہ ختم ہو جاتی ہے. تو حق کا تلاوتی میں ایمان تو آتا ہی ہے کہ ایمان لے کر آنا ہے، پہلے ماننا ہے اس کے احکامات کو، ٹھیک ہے، ساتھ ساتھ اس کے پڑھنے کا جو طریقہ ہے وہ بھی سیکھنا ہے. اور یہ کتنے افسوس کی بات ہے کہ قرآن مجید مسلمانوں کی بہت عظیم اور بڑی ہی شاندار ایک مذہبی کتاب ہے، اس کو ہم نے صرف جو ہے وہ جب کوئی نیا اٹھانا ہوتا ہے، جب کوئی ہم نے قسم اٹھانی ہوتی ہے، اس کے لیے رکھ لیا ہے، فیصلہ حل کروانے کے لیے لوگ اس کی قسم اٹھاتے ہیں. اگرچہ قرآن اللہ کی صفت ہے، اللہ کی صفت کی قسم وقت ضرورت اٹھائی جاتی ہے، لیکن لوگوں نے صرف مقصد خاص کر لیا کہ ہم نے جو ہے وہ صرف نیا دینا ہے قرآن کا، قرآن میں کیا ہے، اس کے احکامات کیا ہیں، اللہ رب العزت کی کیا چاہت ہے، اللہ کی کیا ڈیمانڈ ہے، قرآن کیا کہتا ہے، اس سے کوئی واسطہ نہیں ہے، کوئی دور کا تعلق نہیں. یا لوگوں نے جو ہے قرآن و مجید کو اس لیے رکھ دیا ہے کہ جب بچی رخصت ہوتی ہے تو اس کے سر پہ قرآن رکھتے ہیں، حالانکہ قرآن و مجید تو اس لیے آیا، لینذر من کان حیا، تاکہ زندوں کو یہ ڈرائے، یہ نصیحت کرے، یہ لوگوں کو لوگوں کی غلامی سے نکال کر اللہ کا عبد اور اللہ کا غلام بنائے، لوگوں کو ظلم سے نکال کر لوگوں کو عدل کی طرف لائے، شرک سے نکال کے توحید کی روشنی سے مالا مال کرے، گمراہیوں سے نکال کر ہدایت ان کے دامن میں بھر دے. قرآن کا تو یہ مقصد ہے، قرآن تو کتاب وحی ہے، کتاب ہدایت ہے، لیکن افسوس یہ ہے کہ لوگوں نے قرآن کے اور ہی مقاصد بنا لیے ہیں، قرآن کو اپنی ضرورت بنا لی ہے. یاد رکھیے، قرآن و مجید ہماری ضرورت ہے، لیکن ایمانی ضرورت ہے، ہماری رہنما کتاب ہے. تو ایمان کے بعد پہلے تو ایمان لانا ہے. ایمان کا معنی کیا ہے؟ سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے پوچھا گیا نا، ایک تابعی نے سوال کیا کہ انبئینی عن خلق رسول اللہ، مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کے متعلق بتائیے،
तो उन्होंने फरमाया अलस्त तकरअल कुरान, क्या आपने कुरान नहीं पढ़ा? उसने कहा पढ़ा है भला, क्यों नहीं पढ़ा है? फरमाया कान खुलुकुहुल कुरान, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लम का जो अखलाक था वो कुरान था। क्या माना है? माना ये है कि रसूलुल्लाह सल्लम कुरान के शारे हैं, कुरान के मुफस्सिर हैं। कुरान आप पे उतरता है, आप अपने कौल फेल अमल से कुरान की तफसीर करते हैं। ये वजह है कि बाज़ अहले इल्म ने लिखा है, ठीक है, बाज़ अहले इल्म ने कुरान मजीद के मुतलिक लिखा है, एक कुरान तो वह है जो अल्लाह की तरफ से उतरता है, दूसरा कुरान जो कुरान की वजाहत है वो मदीना की गलियों में आपको मिलेगा, यानी रसूलुल्लाह सल्लम की तरफ इशारा है। तो माना क्या है? काना खुलुकुल कुरान, कुरान पर ईमान लाना, कुरान के अहकामात को मानना, अमल पैरा होना, कुरान ने जिन चीज़ों का हुक्म दिया उन पर अमल करना, जिनसे रोके हैं उनसे रुक जाना, कुरान में जितने वाक़ियात हैं उन पर गौर व फिक्र करना, ठीक है, कुरान के अंदर जितनी कौमें हैं उनकी जो बुराइयाँ हैं सही है उन बुराइयों से इज्तनाब करना, और जो अच्छाइयाँ हैं वो अपने अंदर पैदा करना, ये कुरान है। इस पे ईमान लाना, इसको अपने अमल के अंदर जो है नाफिज करना, ये माना है। उलाइका युमिनूना बिह, कुरान कहता है अपनी नजरें झुका के रखो, कुल लिल मोमिनीना यगुद्दू मिन अबसारिहिम, अपनी इज्जतों की हिफाजत करो। सही, अहले ईमान मर्द से भी कहते हैं, मोमिना खवातीन से भी कहते हैं, यगुद्दू मिन अबसारिहिन व यहफज़ना फुरूजहुन, वो अपनी इज्जत व असमत की हिफाजत करें, ठीक है, वला युब्दीना ज़ीनतहुन्ना, अपनी ज़ेब व ज़ीनत को ज़ाहिर ना करें। कुरान कहते हैं वकरना फी बुयूतिकुन्ना, घरों में टिकी रहो, बिला उज़र ना निकलो, वला तबर्रजना तबर्रुजल जाहिलियतिल ऊला, जाहिलियत वाली ज़ेब व ज़ीनत ज़ाहिर ना करो, वाकिमना सलात, नमाज कायम करो, ज़कात अदा करो, अल्लाह के साथ शिरक ना करो, किसी पे बहतान ना लगाओ, किसी के खिलाफ बदखोई ना करो। ये कुरान कहते हैं अल्लाह युशरिकना बिल्लाहि शैया, वला यसरिकना वला यज़नीन वला यक्तुलना औलादहुन, अपनी औलादों को कत्ल ना करो, किसी पे बहतान ना लगाओ, वला यअसीनका फी मारूफिन, नाफरमानियाँ ना करो। ये कुरान मुखातब है ना हमसे, तो कुरान बार बार हमें मुखातब होता है। तो ये माना है ईमान का, कुरान पर ईमान लाना। कुरान नबी करीम सल्लम की इताअत का हुक्म देते हैं, कुरान हदीस को लेना, नबी सल्लम की रिसालत को लेना। या बनी इसराइल अज़कुरू, ए बनी इसराइल तुम याद करो मेरी उस नेमत को, अनअमत अलैकुम जो मैंने तुम पर की, वअन्नी फ़ज़्ज़ल्तुकुम अलल आलमीन, और बेशक मैंने तुम्हें तमाम जहानों पर फजीलत दी। या का माना है ए बनी इसराइल, बनी का माना बेटे, इसराइल इसराइल सैयदना याकूब अलैहिस्सलाम का लकब है, ए इसराइल के बेटो, ए बनी इसराइल वालों, उज़कुरू तुम याद करो, नेमती मेरी नेमत को, नेमत नेमत या का माना है मेरी, जैसे गुलामी किताबी, मेरी किताब गुलामी, मेरा गुलाम, अल्लती अनअमतु अलैकुम जो मैंने तुम पर इनाम किया, उस नेमत को जो मैंने तुम्हें इनायत की, तुम्हें फिरौन से जो है वो आज़ादी दिलाई, तुम मजलूम थे, तुम मजबूर थे, ठीक है, तुम जो है वो है किसी के जुल्म के नीचे जो है वो दबे हुए थे, मैंने तुम्हें आज़ादी दी, तुम्हें मैंने शर्म बख्शा, तमाम जानों पे फजीलत दी। वत्तकु और तुम डरो उस दिन से, ला तजजी नफ्सुन नफ्सिन शैया, ला तजजी नहीं काम आ सकेगी कोई जान किसी जान से भी, शैयन कुछ भी, उस दिन से डर जाओ जिस दिन कोई जान किसी जान से कुछ भी काम नहीं आ सकेगी, कोई जान किसी जान की सिफारिश नहीं कर सकेगी। हाँ, सिफारिश वही करेगा, शफात वही करेगा जिसको अल्लाह ताला हुक्म देंगे, जिसको अल्लाह इजाज़त देंगे। वला युक्बलु मिन्हा आदलुन, वहाँ पर कोई मुआवजा कबूल नहीं किया जाएगा, वहाँ किसी की सिफारिश उस जान को नफ़ा नहीं देगी, वला हुम युनसरून, और ना ही वो मदद किए जाएंगे। उमूमन किसी से बचने के तीन ही सूरतें होती हैं ना, या तो कोई फिदिया दिया जाता है, या किसी की सिफारिश डलवाई जाती है, या उसके ऊपर हमला किया जाता है, तो ये तीनों उजर वहाँ, तीनों सूरतें वहाँ नहीं होंगी। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आयत करीमा में बनी इसराइल को मुखातब करके फरमाया है कि तुम जो कहते हो कि ये जन्नत हमारी है, ठीक है, ईसा हमारे कफारा बन चुके हैं, ठीक है, तो ये सब कुछ तो हमारा है, तो याद रखो अल्लाह के सामने तुम्हारी ये चलने वाली नहीं, कोई सिफारशी नहीं होगी, ठीक है। बल्कि कुरान मजीद में सूरतुल माईदा में ईसा अलैहिस्सलाम का बकायदा मुकालमा है,
अल्लाह ताला पूछेगा ईसा अंता कुलता लिन्नास, क्या आपने इनसे कहा था कि मुझे और मेरी वालदा को इला बना देना, तो वो कहेंगे या अल्लाह ये कैसे हो सकता है, भला मैं ये कह सकता हूँ। इन तो आज बोम फैन में बाद, अगर आप इनको अजाब दें तो आपकी मर्जी, आपके ये बंदे हैं, माफ कर दें तब भी आपकी मर्जी है। मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लम ये आयत पढ़ते रहे और रोते रहे, इन तो आयत देव हम, क्योंकि आपको अपनी उम्मत से बड़ी मोहब्बत थी, बड़ी मोहब्बत थी। रब्बी उम्मती रब्बी उम्मती, रसूलुल्लाह सल्लम ने फरमाया लिकुल नबी दावत मुस्तजाबा, सही बुखारी है, हर नबी की एक मकबूल दुआ है, हर एक ने मांग लिया अल्लाह से और मैंने अपनी दुआ को जखीरा कर लिया। और वो रसूलुल्लाह सल्लम की दुआ कब मिलेगी, वो जब हिसाबो किताब शुरू होगा, जिसको शफातुल कुबरा कहते हैं, और वो अहले ईमान और अहले तौहीद और अहले जो रसूलुल्लाह की सुन्नत के ऊपर कायम लोग हैं उनको रसूलुल्लाह की सिफारिश मिलेगी, जो शिर्क करते हैं और जो बिदत करते हैं, आपके दीन के अंदर जो है इजाफे करते हैं, तो वो रसूलुल्लाह सल्लम की सिफारिश से महरूम रहेंगे। और इससे उस नजरिए के भी तब रद्द हो जाता है जो कहते हैं फलां बुजुर्ग से हम बैत है, फलां बुजुर्ग बचा लेंगे, कोई नहीं बचाएंगे। ला तनफा शफा, कोई सिफारिश वहां किसी की काम नहीं आ सकती। रसूलुल्लाह सल्लम ने क्या फरमाया था, सफिया अमल करो, फातिमा अमल करो, मैं तुम्हारे काम नहीं आ सकता। तो यहाँ तक बात थी बनी इसराइल की। बनी इसराइल के मुतालिक तकरीबन 84 आयात में अल्लाह ताला ने उनको मुखातब किया है और उनकी जो नाफरमानी है उनका जिक्र किया और उनके ऊपर जो अल्लाह ताला ने नेमतें की और जो अल्लाह ने उन्हें बार बार माफ किया, सारी डिटेल अल्लाह ताला ने जिक्र की है। अब क्या हुआ इसके बाद, इसके बाद चूंकि जो अल्लाह ने इनको शरफ दिया था अन्नी फज़लतुकुम अलल आलमीन, ये अब मुंतकिल अल्लाह ताला ने किया बनी इसराइल से बनी बनी इस्माइल में, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को से पहले जो आपके जद्दुल बिया यानी सैयदुना सैयदुना इब्राहिम अलैहिस्सलाम, उनको ये शरफ इनायत किया, ठीक है। और फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उनकी जो है वो नस्ल से, ठीक है, उनकी नस्ल से भेजा। तो बनी इसराइल जो वहाँ थे यहूद थे, उनसे खिताब है कि तुम बाज आ जाओ, ये अपनी नस्ली और जो अपनी असबी जो जेदा छोड़ दो, ये फखर अब तुम्हारे पास नहीं है, ठीक है, ये पहले था तुम्हारे पास, तुम्हारे बड़ों के पास, लेकिन उन्होंने अल्लाह की बहुत ज्यादा बगावतें की, अल्लाह के अम्बिया को कत्ल किया उन्होंने, अल्लाह के अहकामात का मजाक उड़ाया, अल्लाह के दीन को बदला है उन्होंने, तो ये कैसे हो सकता है कि अब भी तुम्हारे पास रहे, तो ये किसी की विरासत नहीं है। अल्लाह यस्तफी मिनल मलाइकति रुसुलन व मिनन नास, अल्लाह चाहे तो जिसको चाहे वो रसूल बनाए, तुम कौन होते हो अल्लाह ताला से पूछने वाले, तुम कौन हो सकते हो इसमें अपनी मर्जी करने वाले, तुम्हारे तो अमाल ही इतने बुरे हो। तो अल्लाह ने ये शरफ फिर मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लम को इनायत किया। तो आप चूंकि सैयदना इस्माइल की औलाद से, और ये जो बनी इसराइल थे ये आपको सैयदना इसहाक अलैहिस्सलाम की औलाद से, इसलिए ये मसला था इनका आपस में। वइब्तला इब्राहिम, और जब अल्लाह ताला ने वइब्तला, और जब आजमाया इब्राहिमा इब्राहिम को रब्बू उसके रब ने, इसका तर्जुमा आपने बड़े ध्यान से करना है, और जब आजमाया इम्तिहान लिया इब्राहिम अलैहिस्सलाम का उसके रब ने, बिकलिमात इन चंद कलिमात के साथ, वतम्महुन्ना, तो अल्लाह तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने उन्हें पूरा कर दिखाया। काला, तो अल्लाह ताला ने बशारत देते हुए कहा इन्नी जाइलुका लिन्नास इमामा, बेशक मैं आपको लोगों का पेशरू बनाऊंगा, इमाम बनाऊंगा, मुक्तदा बनाऊंगा, आपके तरीके पे लोग चलेंगे। काला, उन्होंने कहा वमिन दुरियती, ए अल्लाह मेरी औलाद में से भी कोई ऐसे लोग होंगे जो लोगों के इमाम बनेंगे। कुरान में भी है ना, वजअलना लिलमुत्तकीना इमामा, अल्लाह हमें मुत्तकीन का इमाम बना। तो अल्लाह ताला ने फरमाया ला यनालु अहदिज़्ज़ालिमीन, नहीं पा सकता मेरा वादा जालिमों को, यानी जालिम कभी भी जो है अल्लाह की इस नेमत को नहीं पा सकते। तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम की जो आजमाइश हुई है, आप उनकी सीरत देख लें तो उसमें आपको नजर ही आजमाइश ही आएगी, ठीक है। पहले बाप ने घर से निकाला, ठीक है, कबीले वालों से लड़ाई, बादशाह से लड़ाई, समझ आई कि नहीं आई, तरह तरह की आजमाइशें आई, ठीक है। तो पूरी जिंदगी उनकी आजमाइश में, फिर वहां से अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फिर बुढ़ापे के अंदर बेटा दिया, ठीक है, फिर कहा कि इसको मेरे रास्ते के अंदर जबा कर दो,
अच्छी भी आजमाइश थी। उससे पहले कहा कि इसकी वालदा को और इसको एक बिवादिन गैरी ज़रैन, एक बेआबाद वादी के अंदर छोड़ आओ। नबी इब्राहिम अलैहिस्सलाम की मुकम्मल जो जिंदगी है वो आजमाइश पर मबनी है। तो अल्लाह ने फिर उसके जवाब में, इनाम में उनको फजीलत दी है कि मैं आपको इमाम बनाऊंगा। यही वजह है कि मुशरिकीन भी कहते हैं इब्राहिम हमारे हैं, यहूदी भी कहते हैं इब्राहिम हमारे हैं, ईसाई भी कहते हैं इब्राहिम हमारे हैं। ठीक है, माकाना इब्राहिम यहूदी है वाला नसरानी, अल्लाह फरमाते इब्राहिम ना यहूदी थे ना ईसाई थे, वो तो यकसू मुसलमान थे, अल्लाह की फरमाबरदारी करने वाले। तो ये अल्लाह ने उनको मुकाम दिया, और मुसलमान जो है वो सुन्नत इब्राहिमी अदा करते हैं। ठीक है, ईद उल अजहा के मौके पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के रास्ते में जानवर को ज़बह करते हैं और सुन्नत इब्राहिम पर अमल पैरा होते हैं, रसूलुल्लाह सल्लम की ताकीद भी है। तो ये इसी का हिस्सा है, इन्ने जाएलो कलिन्नासी इमामा। क्या माना है? यानी जो जालिम है वो अल्लाह रब्बुल इज्जत की इस आयत को नहीं पा सकते। माना क्या है कि जुल्म से इंसान अपने लोगों के दिलों में मोहब्बत नहीं पैदा कर सकता, अपने आप को लीडर और मुक्तदा और पेशवा नहीं बना सकता। तो इससे वो लोग मुराद नहीं है जो जुल्म व जबर करके हुकूमतों पर कब्जा करते हैं, बल्कि इससे मुराद वो है जो हकीकत में पेशवा हो, हकीकत में लीडर हो और उनकी बात जो है वो लोग मानते हो। वही जालनल बैत था, और जब हमने बनाया बैतुल्ला को मसाबतन लौटने की जगह, लिन्नासी लोगों के लिए अमना और अमन की जगह, व तकीदू और तुम बनाओ मकाम इब्राहिम को मुसलन जाए नमाज, व आहिदना और हमने वादा किया इब्राहिम इस्माइल से अंताहिरा के तुम दोनों साफ करो मेरे घर को, कि तौईफीना तवाफ करने वालों के लिए, वल आकिफीना इतकाफ करने वालों के लिए, व रुकाए सुजूद और रुकू सुजूद करने वालों के लिए। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के हुक्म से बैतुल्ला को तामीर किया। बैतुल्ला की मुतअद्दिद बार जो है वो तामीरात हुई है। सही है, और कहते हैं अल्लाह ताला फरमाते कि हमने इसको लोगों की लौटने की जगह, जो एक दफा जाता है तो उसका जी नहीं भरता, फिर और बेकरार हो जाता है, फिर जो है बार बार जो है उसकी ख्वाहिश होती है कि मुझे अल्लाह ताला दोबारा जो है वो लेकर जाए। अल्लाह हमें भी तौफीक अता फरमाए और अल्लाह ताला हमारे नसीब में भी कर दे कि हम अल्लाह के घर को बार बार देखें। और अल्लाह रब्बुल इज्जत के घर को देखने का फायदा ये है कि इंसान अकीदा अमल ईमान के अंदर पुख्ता हो जाता है। सही है, उसको अपने ईमान के ऊपर, अपने अकीदे के ऊपर, अपने अल्लाह के साथ ताल्लुक पर, अपने दीन के ऊपर मजबूती हासिल हो जाती है जब वहां देखकर वो अल्लाह का घर देखता है, शायर देखता है, इस्लाम के मुकामात देखता है, इबादात देखते हैं, मुसलमानों की वहाँ तजर्रो और आजिज़ी देखते हैं। ठीक है, तो हकीकत के अंदर इस्लाम की जो एक खूबसूरत साख्त है और जो एक वहदत है और एक जो मोहब्बत है वहाँ आपको नजर आएगी, पर हकीकत में जाकर वहाँ ईमान अकीदा जो है उस पर इंसान मजबूत हो जाता है और उसे यकीन आ जाता है, उसे शरा सदर हो जाती है कि ये दीन बरहक है, इसके अलावा कोई और दीन बरहक नहीं। तो बार बार लौटने की जगह, अमन की जगह, और फिर मकाम इब्राहिम से क्या मुराद है? मकाम इब्राहिम से मुराद बाज ने कहा वो पत्थर है जिस पर इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने चढ़ के जो है वो जो है बैतुल्ला की तामीर की है। बाज कहते हैं कि ये हरम है, आम है बाज इलम। तो यहाँ उम्रे के अंदर तो रकात पड़ी जाती हैं, सैयदना उमर रदी अल्लाह तआला की ख्वाहिश थी और अल्लाह तआला ने उस ख्वाहिश के ऊपर जो है कुरान उतार दिया। मुवाफ़क़ात उम्र में से है ये, कई मुकामात हैं जो सैयदना उमर रदी अल्लाह तआला की मुवाफ़क़त पे उतरे हैं, ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से उनकी फजीलत है। रुक्का राके को कहते हैं रुकू करने वाला, सुजूद सजदा करने वाले, आकिफीन इतकाफ करने वाले, जम के बैठने वाले। दूसरा इसमें यह है कि घरों की है, अल्लाह के घर की सफाई बैतुल्लाह की, ये अंबिया का फरीजा है, अंबिया की सुन्नत। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हर मोहल्ले के अंदर मस्जिद बनाने का हुक्म दिया, व अन तुनवफ व तुतय्यबा, अबू दाऊद, और आपने उन्हें साफ सुथरा रखने का और खुशबू लगाने का हुक्म दिया। तो इसके अंदर साफ सफाई सुथराई भी है, और ये भी याद रखें अकीदे की सफाई सुथराई भी होनी चाहिए, वहाँ तज़किया नफ्स भी होना चाहिए, वहाँ लोगों के दिलों को जो है वो निफाक से, गिबत से, नफरत से जो है वो पाक भी करना चाहिए, उन्हें ऐसी आयात सुना कर ताकि उनके दिल में अल्लाह का खौफ आ जाए और उनकी दिल पाकीज़ा हो जाए, कल्बे सलीम उन्हें इनायत हो जाए।
वहीद कॉल इब्राहिम, और जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा रब्बी अमिन रब्बी जाल, बना दो हाजा इसे बलदन, इस शहर को आमिनन अमन वाला, मक्का को अमन वाला बनाइए, वर्जुक अहलहू और अता कीजिए इसके रहने वालों को फलों में से, मन आमन मिनहुम, जो भी ईमान लाए इनमें से अल्लाह पर आखिरत के दिन पर। काला, तो अल्लाह ताला ने फरमाया वमन काफारा, और जो कुफर करेगा, फअमत्तिउहु कलीला, तो मैं उसे थोड़ा फायदा दूंगा, फिर उसको मजबूर कर दूंगा, अख्तरू का माना मजबूर कर दूंगा, लिहाजा बिन्नार, जहन्नम के अजाब की तरफ, वह भी असल मसीर और बुरा ठिकाना। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने मक्का के लिए दुआ की, ए अल्लाह मक्का के अंदर, मक्का को अमन वाला बना दे, मक्का के अंदर बरकतें नाजिल फरमा। वो रसूलुल्लाह ने फरमाया, इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने मक्का के लिए दुआएं की, वो हरम है, उसके शिकार को भगाया नहीं जाएगा, उसके दरख्त को काटा नहीं जाएगा, सही है, वहाँ जो है किसी शिकार को मारा नहीं जाएगा, सही, कांटे को जो है वो उखाड़ा नहीं जाएगा, शिकार को भगाया नहीं जाएगा, सही है। तो ऐ अल्लाह, जो इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने मक्का के मुतलिक मांगा है, मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना के लिए भी वही मांगता हूँ, मक्का से मदीने के अंदर ऐ अल्लाह डबल बरकात का नजूल फरमा दे, और ऐ अल्लाह जिस तरह इब्राहिम ने मक्का को हुरमत वाला करार दिया, मैं मदीना को जो है, सही है, वो आयर से लेकर सौर तक जो है इसको भी हुरमत वाला करार देता हूँ, इसका भी गिरी हुई चीज़ ना उठाई जाए, इसका शिकार भी ना भगाया जाए, सही है, इसका भी कांटा वगैरह जो है, दरख्त वगैरह ना काटे जाए। तो रसूलुल्लाह सल्लम ने बकायदा मदीने को भी हरम करार दिया है, हीर से लेकर सौर मुकाम तक। आपकी मक्का के साथ बड़ी मोहब्बत थी, जब रसूलुल्लाह सल्लम हिजरत के लिए निकले ना, तो ये दाऊद मुस्लिम अहमद में हदीस है, आपने मक्का को मुखातिब किया और फरमाया, अल्लाह की कसम, वल्लाही इन्ना किला खैरु अर्दिल्लाह, अल्लाह की कसम, अल्लाह की जमीन पर तो सबसे बेहतरीन जगह है, मा अतयबा की, किस कदर पाकीजा और किस कदर उमदा जगह है, मा अहब्बा की लिया, मेरे यहाँ सबसे ज्यादा महबूब जो जगह है वो तू है, वलौला अन्न कौमा की अखरजूनी मिन की, अगर ए मक्का तेरी कौम मुझे निकलने पर मजबूर ना करती, मा खरज तू मैन की, तो मैं कभी भी तुझे छोड़ के ना जाता। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी अपने शहर से जो है वो बड़ी मोहब्बत थी, क्योंकि जाहिर है इंसान का जहाँ बचपन गुजरा हो, जिन गलियों में इंसान पला बड़ा हो, जिन दरख्तों के ऊपर इंसान जो है, जिन दरख्तों पेड़ पौधों के साथ इंसान की वाबस्तगी हो, तो वो इंसान को कैसे भूल सकते हैं, एक मोहब्बत हो जाती है ना, एक फितरती मोहब्बत अपने इलाके से, अपने शहर से। वाइज़ यरफ़ाउ इब्राहीमुल क़वाइद मिनल बैत, और जब इब्राहिम बुलंद कर रहे थे बैतुल्लाह की बुनियादें, वो इस्माईल और उनके साथ इस्माईल भी बुलंद कर रहे थे, रब्बना, तो उन्होंने कहा अहमर रब तकब्बल मिन्ना, हमसे इस अमल को कबूल कर लीजिए, इन्नका अंतस समीउल आलिम, बेशक आप ही खूब सुनने वाले, खूब जानने वाले, रब्बना ए हमारे रब, वजअलना मुस्लिमैन लका, वजअलना बनाई हमें मुस्लिमैन लका, अपना फरमा बरदार, व मिन दुर्रियतिना, और हमारी औलादों में से भी उम्मतन मुस्लिमतक, एक एक फरमा बरदार उम्मत, मुस्लिम कहते हैं फरमा बरदारी करने वाला, व अरिना मनासिकना, और हमें दिखाइए सिखाइए हमारी इबादत के तरीके, व तुब अलैना, और हम पे रुजू कीजिए, इन्नका अंत तवाब रहीम, बेशक आप ही खूब तौबा कबूल करने वाले, नहायत रहम करने वाले, ए अल्लाह हमें, हम दोनों को, बाप बेटा को मुस्लिमैन तस्निया है, दो कमान आप दोनों को अपना फरमा बरदार बनाइए, और हमारी औलाद में से भी एक फरमा बरदार उम्मत जो है वो पैदा कीजिए, हमारे इबादत के तरीके में सिखाइए, मनासिक मनसक की जमा है, उसमाना इबादत के तरीके, रब्बना ए हमारे रब, वबाथ फीहिम, भेजिए इनमें, रसूलन एक रसूल, मिनहुम इन्हीं में से, रसूल इंसानों में से, मिनहुम का माना क्या है, इंसानों में से, नबी, नबी बाद में नबी होता है, पहले बशर होता है, पहले इंसान होता है, इन्हीं में से, इन्हीं में से, इंसानों में से, यतलु अलैहिम, जो पढ़े इन पर आयातिका तेरी आयत, इन्हें तेरी आयत पढ़ के सुनाए, वयुअल्लिमुहुमुल किताबा, इन्हें किताब सिखलाए, वल हिकमत, और हिकमत, हिकमत से मुराद सुन्नत, वो यज़क्कीहिम, इनका तज़किया नफ्स करे, गुनाहों से पाक करे, इन्नका अंतल अज़ीज़ुल हकीम, बेशक तू ही खूब गालिब, खूब हिकमत वाला है। अल्लाह हम दोनों को मुसलमान बना, मुस्लिम,
असलम युसलिम का माना होता है मुती फरमा बरदार होना, और अरबी के अंदर मुस्लिमा उस ऊँटनी को कहते हैं कि जिसकी नाक के अंदर नुकेल डाल दी जाए, ठीक है, और फिर आप उसको जिधर मर्जी ले जाएं, उसको आप दाईं तरफ ले जाएं, उसको आप बाईं तरफ ले जाएं, उसको आप जिधर उसको मोड़ें वो मुड़ जाए, सही है, उसकी फिर अपनी कोई चाहत नहीं होती, सही। तो मुस्लिम जो है वो अल्लाह रब्बुल इज्जत का जब कलमा पढ़ लेता है तो फिर अल्लाह रब्बुल इज्जत का आबद बन जाता है, अल्लाह का गुलाम बन जाता है, अब्दुल्लाह बन जाता है, इबादुर रहमान बन जाते हैं। तो फिर जी ठीक है, तो फिर वो क्या करे, वो अल्लाह की इताअत करे, अल्लाह की फरमा बरदारी करे, फिर उसकी जिंदगी, उसकी उसका शब रोज, उसकी उसके उसके दिन, उसकी रातें, उसका सफर, उसका हजर, उसका बुदबाश, माश, मीशत, उसकी तहजीब, सकाफत, हर चीज, उसका उठना बैठना, चलना, सोना जागना, उसकी गुफ्तार, उसका लिबास, उसकी वजाकता, उसकी शक्ल शबाहत, उसके लिबास, उसकी रहन सहन के तरीके, उसके पहनावे, हर चीज़ जो है फिर वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की चाहत के मुताबिक, रसूलुल्लाह सल्लम की सुन्नत के मुताबिक हो जाती है। फिर वो ये पूछता है या पूछती है कि मेरे रब की इसमें मेरे लिए क्या रज़ा है, क्या तालीम है, मेरे रब की क्या चाहत है। कुल इन कुंतुम तुहिब्बूनल्लाह फत्तबिउनी युहिब्बुकुमुल्लाह, अगर तुम चाहते हो कि तुम अल्लाह से मोहब्बत करो तो फिर मेरी पैरवी करो, अल्लाह तुमसे मोहब्बत भी करेगा तो मेरे गुनाहों को भी माफ़ कर देगा। तो वो जो मोहब्बत है ना अल्लाह की, वो रसूलुल्लाह के तरीके पे मिलती है, आपकी सुन्नत पे मिलती है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की मोहब्बत क्यों? क्योंकि रसूलुल्लाह का तरीका सबसे बेहतर, अल्लाह को सबसे ज़्यादा पसंद जो है वो तरीका किसका है? रसूलुल्लाह सल्लम का तरीका है। दुनिया में कोई और तरीका जितना मर्जी मजबूत आ जाए, जितना मर्जी कारामद आ जाए, लेकिन मोहम्मद और रसूलुल्लाह के तरीके से बढ़ के आला और अफजल नहीं हो सकता। अल्लाह की चाहत, अल्लाह की मोहब्बत मोहम्मद और रसूलुल्लाह सल्लम के तरीके से मिलती है। वल हिकमत, किताबो हिकमत, जी तर्जमा वाज़े सर, ये आयत नंबर 127 and 128, इसका दोबारा कर दीजिए। आयत पढ़े इब्राहिम अलकवायदा बुनियादें, मिन अलबैती बैतुल्लाह की बुनियादें बुलंद कर रहे थे, उठा रहे थे, वो इस्माइल और इस्माइल भी साथ उनके उठा रहे थे, इब्राहिम और इस्माइल दोनों बाप बेटा मिलकर। रब्बाना, तो उन्होंने क्या कहा, ए हमारे रब, तकब्बल मिन्ना, हमसे ये अमल कबूल कीजिए, इन्ना का अंतस्समी अलीम, बेशक तू ही खूब सुनने वाला, खूब जानने वाला। तो चूंकि अल्लाह के घरों को बनाना, उसको आबाद करना, ये ईमान का काम है। इन्नमा यामुरु मसाजिदल्लाह, अल्लाह के घरों को वो इबाद करते हैं जिनका अल्लाह पर आखिर के दिन पर ईमान होता है। रसूलुल्लाह सल्लम चंद दिन आप एक जगह पर ठहरे, वहाँ भी आप बगैर मस्जिद के नहीं ठहरे, आपने वहाँ मस्जिद बनाई है, 16 दिन आप रहे, मस्जिद में नमाज पढ़ाई, फिर आप मदीना चले गए, ठीक है। तो आपने भी मस्जिद का जो है वो इहतमाम किया है। तो अल्लाह के घरों को बनाना, उसको आबाद करना, उसके अखराजात का बंदोबस्त करना, उसमें इबादत करना, उसको टाइम देना, सही है, और जो है उसको साफ रखना, ये सारी चीज़ें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की घरों की तामीर में आती है। बल्कि रसूलुल्लाह सल्लम ने फरमाया इब्न माजा में कि जो इंसान मन बना लिल्लाह मस्जिदन, जो मस्जिद बनाता है, कमा फहसती कतातिन, परिंदे के घोंसले के बराबर। तो अब क्या माना है, परिंदे के घोंसले के बराबर कैसे मस्जिद हो सकती? उशारी ही हदीस ने लिखा है कि कोई शख्स अगर परिंदे के घोंसले के बराबर भी मस्जिद की खिदमत करता है, उसको मुआवजा देता है, या इतने पैसे ले जो है एक ईंट के बराबर, सही है, एक घोंसले के बराबर चीज लेकर देते हैं मस्जिद के अखराजात में, तो बनल्लाहु लहु बैतन फिल जन्नत, अल्लाह ताला इस पर भी जन्नत का उसको क्या बनाएंगे, महल बनाएंगे उसकी। इब्न माजा की हदीस है। तो मस्जिद के साथ जो है ना वो हमें हर एतबार से जो है ताल्लुक रखना चाहिए, ठीक है। और
अल्लाह के घर के साथ उसको बात करना, खवातीन के लिए भी इस्लाम ने हिस्सा रखा है कि वो जाएं जुमे के अंदर शामिल हों, दुरूस के अंदर शामिल हों, वो अगर नमाज पढ़ना चाहें तो फरमाया ला तमनउ इमा अल्लाह, अल्लाह की बंदियों को मसाजिद से ना रोको, सहील बुखारी, ठीक है, अगरचे उनकी बेहतरीन नमाज जो है वो घर में है लेकिन मस्जिद में जाएंगी, खुतबा सुनेंगी, तज़किया नफ्स होगा, हुकूक की अदायगी करेंगी, खावंद की नाशुक्री नहीं करेंगी, जो है माशरे का बेहतरीन फर्द बन के रहेंगी, अल्लाह का खौफ आएगा, सारे जराइम जो हैं ख़त्म हो जाएंगे। जब हम अपनी ख्वातीन को दीन से दूर रखते हैं तो फिर जो है शैतान, जाहिर है दो ही सूरतें हैं, या इंसान रब के करीब होता है या शैतान के करीब होता है, रब के करीब होता है शैतान का असर नहीं चढ़ता चलता, और अगर रब से दूर हो तो फिर शैतान का ही असर चलता है, फिर कैसे नाफरमानी ना हो, फिर कैसे लड़ाई ना हो, फिर कैसे झगड़ा ना हो, फिर कैसे तलाक़े ना हो, फिर कैसे जो है घर का सुकून तबाह बर्बाद क्यों ना हो, क्योंकि शैतान तो चाहता ही है, ठीक है, घर में लड़ाई हो, तो उसका बेहतरीन हल ये है कि इनको कहाँ जोड़ दिया जाए, मसाजिद के साथ, दुरूस के साथ, इल्म के साथ, नसीहत के साथ, इल्म बिल किताबी व सुन्ना, इसके साथ जोड़ दिया जाए। वाजे जी सर, वाजे सर, आपने मस्जिद के बारे में कहा है कि मस्जिद की खिदमत करनी चाहिए, मस्जिद बनानी चाहिए, तो हमें घर में भी क्या नमाज की कोई जगह मुख्तस करनी चाहिए, उसके लिए मर्द, कोई हुक्म है, मर्द की या फिर हम घर में कहीं भी नमाज पढ़ जी, सकते हैं? जी मर्द की जो नमाज है बाजमात जो फर्ज है वो मस्जिद में है, ठीक है, और नफली नमाज मर्द की वो बेहतरीन उसकी घर में है, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ताकीद है कि अपने नवाफिल घर में अदा किया करें, तो बाकी घर में कोई जगह आप अलग से खास कर लें, ठीक है, अच्छी बात है, सहाबा कराम कर लिया करते थे खास जगह, तो वहाँ आप तिलावत करें, ठीक है, वहाँ आप नमाजें पढ़ें, इशराक पढ़ें, सुन्नतें वहाँ पढ़ें, घर से पढ़ के आए, ठीक है, कुरान की तिलावत करें, तो बहुत बेहतरीन है। रजनी जी आगे, सिस्टर अकदस। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सर, मुझे ऐसा पूछना था, इब्राहिम अलैहि सलाम की जो दूसरी बीवी थी वो कौन थी? हजरत हाजरा नाम था शायद उनका, और उनके किन किन बेटों को नबुवत मिली थी? दो को या दो से ज्यादा को, हजरत इब्राहिम अलैहि सलाम के बच्चों को? इब्राहिम अलैहिस्सलाम की जो बीवी थी वो पहली तो सैयदा सारा थी जी, जिनके बतन से सैयदना इसहाक अलैहिस्सलाम पैदा हुए, और जब वो गए थे ना एक इलाके में और वहाँ एक बादशाह था जालिम, सिर बुखारी में वाक्य है, तो वो किसी की जो है ना वो बेटियां लोगों की जो है ना उनको गसब कर लेता, उनसे जो है ना बुराई किया करता था, तो वहाँ उन्होंने जो है सैयदना इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने उनको ना अपनी जो है वो बहन कहा, इस्लामी बहन कहा उन्हें, तो फिर भी उसके करिंदे आ गए, तो उसने इरादा किया, ठीक है, बुराई का, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से उसके हाथ पांव शाल हो गए, फिर उसने तौबा की, फिर दोबारा उसने इरादा किया, ठीक है, फिर उसके हाथ शाल हो गए, उन्होंने नमाज पढ़ी, अल्लाह से दुआ की इब्राहिम अलैहिस्सलाम, तो ज़ाहिर है नबी की इज्जत थी, अल्लाह ने हिफाजत करनी थी, तो तीसरी दफा जब वो बेबस हुआ तो उसने पक्की तौबा की, और अपनी बेटी जो थी, बेटी थी शायद, हाँ, वो उसका नाम था हाजिर, हमारे माशरे के अंदर हाजिरा लफ्ज मशहूर है, लेकिन सही हाजिरा मशहूर है, लेकिन सही बुखारी के अंदर जो लफ्ज है वो है हाजिर, क्या मशहूर लफ्ज है असल किताब में? हाजिर जी, हाजिर सही जो नाम है उनका, लोगों के यहाँ तो फिर मशहूर हो जाती है ना चीज, तो उन्होंने कहा कि ये मैं आपको ना जो है ये तोहफे में देता हूँ, आप इसको अपनी बांदी बना लीजिए, इससे खिदमत दीजिए, तो फिर सैयदा सारा को उन्होंने ये दी, और सैयदा सारा ने इब्राहिम अलैहिस्सलाम को तोहफे में दे दी, तो अल्लाह ताला ने फिर इनसे आपको सैयदा जो है ना वो इस्माइल अलैहिस्सलाम जो है वो अता किए, सैयदा इस्माइल बड़े थे, सैयदा इसहाक जो थे वो सैयदा सारा से थे, ये वही हैं वो जिनका वाक्या कुरान में आता है ना, ठीक है, कि क्या इस उम्र में भी मैं अल्लाह ताला मुझे औलाद देगा, तो उन्होंने अपने मुंह में उंगलियां डाल ली थी ताज्जुब से, ठीक है, तो उन्होंने कहा था कि अल्लाह की रहमत से आप जो है नाउमीद हैं, फरिश्तों ने कहा था वो सारा वाक्य, तो ये दो हैं, बाकी कौन थे इस बारे हमारी शरीयत जो है खामोश है,
ठीक है, अंबिया आए हैं, बाजों के नाम आए जी हैं, बाज के मुतलिक इजमाली तफसील है, तो हम सब पे ईमान रखते हैं, लेकिन आगे इसकी तफसील हमारे पास कोई ऑथेंटिक जरिया नहीं है उसका। जी सर, जजाक अल्लाह। जी ठीक है जी, आगे सिस्टर इकरा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहु। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाह। उस्ताद, ये पूछना था कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो मदीना मुनव्वरा के लिए दुआ की थी, वो आपने एक मकाम बताया है कि कहाँ से लेकर मकामे सौर तक, तो वो स्टार्ट वाला मकाम मुझे बता दें। आपने फरमाया था आईर से लेकर सौर तक, आईर से सौर तक। जी ठीक, ये मैं बुखारी मुस्लिम में मिल जाएगा आपको, या अबू दाऊद मुस्लिम। जी वाजे। जी तो मुश्किल अल्फाज के मानी नोट कर लें। मसाबतन, तोहिरा, मसाबतन तोहिरा, आकिफीन वर्रुकाई, मसाबतन तोहिरा आकिफीन वर्रुकाई। اضطروه القواعد أرنا مناسكنا. جي جي اضطروه القواعد أرنا مناسكنا. अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। जी उस्ताद जी, मुझे ना ये पूछना था कि मुमी तौर पर ना माशरे में एक बात आम राइज है कि जो जिस औरत का खामन फौत हो जाता है ना, अगर वो इद्दत करे तो उस फौत होने वाले को पता नहीं हज के बराबर या उम्रे के बराबर सवाब मिलता है, लेकिन हमने चूंकि सूरह बकरा की जो तफसीर में पढ़ा है वो तो ये है कि ताकि वाजे हो जाए कि वो औरत का हमला तो नहीं है, या ये तो क्या ऐसा ये ठीक बात है जो ये कहते हैं कि इतना सवाब मिलता है और पता नहीं क्या। सिस्टर, इस तरह की कोई बात मेरे लम्हे नहीं है कि उसको हज का अजर मिलता हो, या इस बारे कोई नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कोई इस तरह की जो है फजीलत मेरे लम्हे नहीं है। तो वो उसका मकसद यही है जो भी आपने बताया है, ठीक है, 4 महीने 10 दिन कि वो जो है ताकि मामला उसका वाजे हो जाए, और अल्लाह की तरफ से भी इसको एक मुकरर किया गया है कि वो ताकि अपना गम जो है उसको हल्का कर ले। सही है, और उसके बाद जो है जी मेरा ये इरादा है कि हम पारा मुकम्मल करके इसका आपसे टेस्ट ले लें क्लास में, क्या ख्याल है, मुमकिन है? क्यों जी, मेरी आवाज आ रही है? जी जी आ रही है सर। किस तरह से ऐसे अल्फाज मायने जो आप बताते हैं, अल्फाज मानी पूछ या उसकी डिटेल भी जो आप पूछ लूं आपसे, मुख्तसर सी तफसीर पूछ लूं, माना मानी पूछ लूं, अगर आप पे मुनहसर है कितनी आपको करनी होगी, अगर आधा पारे का करना है तो ठीक है, उससे कम करना है तो ठीक है,
पूरे का करना है तो कोई मसला नहीं है, आपके ऊपर मुनहसर है, मुझे ना आपने कल बता देना है जो है। ये कल मुकम्मल हो जाएगा। ठीक है सर, फिर हाँ जी, जिस तरह आप लोगों को आसानी फीमेल के ग्रुप में दीजिए और फिर मुझे बता दिए जी, और बाकी जो अहबाब हैं मेल हैं जो वो भी बता दें। जी ठीक है, फिर इसको दोहरा लीजिए और ये जो पॉइंट है ये नोट कर लीजिए, आज के लिए काफ़ी है। बारकल्लाहु फीकुम, सुभानक अल्लाहुम्मा बिहमदिक, अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंत, अस्तग़फिरुक व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। व अलैकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु।